हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। और आज की हमारी रेसिपी है सोंठ और हल्दी वाला दूध, जो कि टेस्टी होने के साथ बहुत ही हेल्दी भी है। इसमें हमने सोंठ और हल्दी का इस्तेमाल किया है, जो कि सर्दियों के सीज़न में हमें सर्दी जुकाम से बचाता है और हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। तो चलिए देख लेते हैं कि हल्दी वाला दूध बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। तो मैंने यहाँ पे लिया है ड्राई फ्रूट्स, जिसे मैंने मिक्सर में क्रश कर लिया है। और इसके बाद मैंने ली है चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच हल्दी और एक छोटा चम्मच मैंने लिया है सोंठ पाउडर और एक गिलास दूध। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा पैन लिया है और उसमें आधा चम्मच देसी घी डाला है। अब हम यहाँ पे हल्दी डालेंगे और सोंठ पाउडर, और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें 2 से 3 मिनट तक चलाते हुए भून लेना है। जब इसमें से अच्छी खुशबू आने लगेगी तो आप समझ जाइए कि सोंठ और हल्दी आपका अच्छे से भुन गया है। तो सोंठ और हल्दी हमारा भुन चुका है, इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब यहाँ पे मैंने दूध ऐड कर दिया है। दूध ऐड करने के बाद आप इसे मीडियम फ्लेम पे 5 से 7 मिनट तक उबाल लें। दूध को उबालते हुए 5 से 7 मिनट हो गए हैं। अब हम यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स को ऐड कर देंगे। ड्राई फ्रूट्स के लिए मैंने यहाँ पे लिया है बादाम और किशमिश और काजू। उसके बाद मैंने यहाँ पे चीनी भी ऐड कर दी है। अब इसे चलाते हुए हमें 5 से 7 मिनट तक फिर से इसे बॉयल कर लेना है। दूध को उबालते हुए हमारे यहाँ 5 से 7 मिनट हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और दूध को हम ग्लास या कप में निकाल लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारा सोंठ और हल्दी वाला दूध बिल्कुल रेडी है। आप ये दूध सर्दियों में ज़रूर बनाएं। ये हमारी बॉडी को अंदर से गर्म रखता है और ठंड से बचाता है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।